डीआरडीओ सेप्टम 10 स्टोर असिस्टेंट की टाइपिंग टेस्ट डेट आपकी क्या रहेगी? क्योंकि स्टोर असिस्टेंट में बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने एग्जाम दिया था, उनमें से कुछ ही क्वालिफाई हुए हैं। हालांकि परसेंटाइल के ऊपर पूरा एक क्राइटेरिया इन्होंने इस बार दिया हुआ है, फाइनल रिजल्ट में भी आपका देगा। तो यहाँ पे जो टाइपिंग टेस्ट डेट है स्टोर असिस्टेंट की भी, वो जुलाई के सेकंड वीक से कहीं ना कहीं आपकी स्टार्ट होगी। बाकी एडमिट कार्ड वगैरह का जो लिंक है जैसे ही आएगा आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। कहाँ सेंटर्स आपके बनाए जाएंगे, किस किस तरीके से आपको चीज़ें रहेंगी, वो सारी चीज़ों का डिटेल्ड वीडियो जो है वो मैं एक एक करके टाइम टू टाइम मैं आपको प्रोवाइड कराता रहूँगा। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पे करना है, जिससे आपका डीआरडीओ से रिलेटेड जितने भी अपडेट हो आपसे मिस ना हो सके। बाकी सभी स्टूडेंट टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया गया है। बाकी कोई भी क्वेरी हो तो इंस्टाग्राम पर सरकारी नौकरी वाले बाबा टाइप